फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सीवी कॉन्सेप्ट। दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखेंगे कि बिल्डिंग का कॉस्टिंग कैसे निकालते हैं। इससे पहले जो मैंने वीडियो अपलोड किए थे जिसके अंदर मैंने बिल्डिंग की क्वांटिटी या फिर बिल्डिंग एस्टिमेट कैसे करना है वो मैंने आपको बताया था। उसके अंदर हमने बहुत सी क्वांटिटी फाइंड की थी, जैसे कि एक्सकेवेशन की क्वांटिटी हमने फाइंड की थी, पीसीसी की क्वांटिटी हमने फाइंड की थी, डीपीसी की क्वांटिटी हमने फाइंड की थी। सिमिलरली सारे जो आइटम ऑफ वर्क है या फिर मटेरियल जो यूज होते हैं उसकी क्वांटिटी हमने वो एस्टिमेट में कैलकुलेट की थी। अब हमें क्या करना है, वो एस्टिमेट की जो क्वांटिटी का यूज करके हमें बिल्डिंग का कॉस्टिंग निकालना है कि बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करने में अब हमें कितना खर्च आएगा, कितना पैसा हमें लगाना पड़ेगा इस बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करने के लिए। तो मैंने एक बिल्डिंग का एग्जांपल ले लिया है, राइट। ये है मेरी बिल्डिंग है, इस बिल्डिंग की मैंने क्वांटिटी निकाल ली है, राइट। ये जो बिल्डिंग है आप देख सकते हो, ये बिल्डिंग है, तो इसकी मैंने क्वांटिटी निकाल रही है। और ये जो क्वांटिटी है इसकी एक्सकेवेशन की क्वांटिटी 39.79 मीटर क्यूब है, उसकी पीसीसी की क्वांटिटी मेरी 11.33 मीटर क्यूब है, उसकी डीपीसी 10.92 मीटर क्यूब है, अर्थ फिलिंग 14.81 मीटर क्यूब है, आरसीसी 4.23 मीटर क्यूब है, ब्रिक मशीनरी उसका 21.80 मीटर क्यूब है। उसी तरह से प्लास्टरिंग, टाइल फ्लोरिंग और वुड वर्क का मैंने एस्टिमेट निकाल लिया है। तो हमारे पास क्वांटिटी है, राइट। तो हमें क्या करना है, उस क्वांटिटी को मल्टीप्लाइड बाय उसका यूनिट रेट, राइट। तो यूनिट रेट हमको कहां से मिलेगा, यूनिट रेट हमको मिलेगा SOR। SOR मतलब शेड्यूल ऑफ रेट, जो हर एक सिटी या फिर स्टेट वाइज अलग अलग बनता है। हर साल उसे गवर्नमेंट बाहर निकालती है कि जो भी गवर्नमेंट के टेंडर होंगे उसमें जो आइटम रेट है, राइट, वो कांस्टेंट रहे, इसके लिए SOR बनाया जाता है। उसके अंदर जितने भी आइटम है कंस्ट्रक्शन के उसके रेट आपको, यूनिट रेट आपको मिल जाएंगे। तो आप SOR में से वो यूनिट रेट आप ले सकते हो। तो सबसे पहले हमारे पास क्वांटिटी है। ये तो जितनी भी मैंने क्वांटिटी ली है मेजर क्वांटिटी है, सबकी सब क्वांटिटी नहीं ली है। जो क्वांटिटी हमारे कॉस्टिंग को अफेक्ट करेगी वही क्वांटिटी हमने ली है। जो माइनर क्वांटिटी है, जैसे पेंट हुआ, स्कर्टिंग हुआ, राइट, सो वैसी जो क्वांटिटी है मैंने कंसीडर नहीं की है। जो मेन जिससे हमारा खर्च बढ़ सकता है या घट सकता है वैसी क्वांटिटी मैंने यहाँ पे कंसीडर की है। तो कॉस्टिंग निकालने के लिए सबसे पहले जो हमें बनाना पड़ेगा वो एब्स्ट्रैक्ट शीट बनानी पड़ेगी। तो एब्स्ट्रैक्ट शीट है क्या, एब्स्ट्रैक्ट शीट हमारी क्या है, जिसके अंदर हमको फंडिंग का टोटल कॉस्ट मिलेगा। तो एब्स्ट्रैक्ट शीट कैसे बनाएंगे, पहले आएगा हमारा आइटम डिस्क्रिप्शन, फिर हमारी क्वांटिटी, फिर रेट पर, मतलब उसका यूनिट लिखना है, किस यूनिट में उसका रेट है, और फिर हमारी जो आएगी वो फाइनल अमाउंट। तो आइटम डिस्क्रिप्शन मतलब कौन सा आइटम का हमें एब्स्ट्रैक्ट शीट बनानी है या फिर उसका हमें कॉस्टिंग निकालना है। तो हमें एक्सकेवेशन का कॉस्टिंग निकालना है, तो एक्सकेवेशन हम यहाँ लिखेंगे। तो एक्सकेवेशन की क्वांटिटी कितनी है, 39.79 मीटर क्यूब, तो हम लिखेंगे क्वांटिटी 39.79 मीटर क्यूब। देन हमें क्या करना है, रेट। तो रेट हमको SOR में से लेना है, जो मैंने देख लिया है कि SOR में उसका रेट 100 मीटर क्यूब, राइट, 100 मीटर क्यूब है, मतलब 1 मीटर क्यूब का रेट उसका 100 रुपीज है। तो हमारी क्वांटिटी कितनी है, 39.79 मीटर क्यूब है, तो उसका कितना होगा, तो 100 मल्टीप्लाइड बाय 39.79 इज इक्वल टू 3979 रुपीज, राइट। ये कॉस्टिंग किसका आया, एक्सकेवेशन का। उसी तरह से हम सेकेंड आइटम लेंगे पीसीसी। तो पीसीसी की क्वांटिटी है 11.33 मीटर क्यूब, और पीसीसी करने का रेट है हमारा 3000 फ्रॉम दी SOR। तो हमारा जो क्वांटिटी आ जाएगी पीसीसी की वो हमारी आएगी 33,990 रुपीज। ये मेरा पीसीसी का रेट आ गया। उसी तरह से हम कैलकुलेट करेंगे डीपीसी के लिए। तो डीपीसी की क्वांटिटी 10.92 500 उसका यूनिट रेट, तो हो गया हमारा 5460 रुपीज। उसी तरह से हमारी अर्थ फिलिंग की क्वांटिटी कितनी है, 14.81 अर्थ फिलिंग करेंगे हम मीटर क्यूब में, उसका रेट 80 रुपया है, तो हम उससे मल्टीप्लाइड करेंगे। उसी तरह से ब्रिक मशीनरी का हम रेट निकाल लेंगे। ब्रिक मशीनरी का रेट 9300। उसी तरह से आरसीसी का रेट हो 9000 पर मीटर क्यूब है, राइट, उसमें स्टील भी इंक्लूड हो जाता है। इसी तरह से प्लास्टरिंग का जो रेट है पर मीटर स्क्वायर वो 250 रुपया है। टाइल फ्लोरिंग का रेट है 150 रुपीज पर मीटर स्क्वायर है। वुड वर्क का रेट है हमारा 800 रुपीज, राइट, ये 800 रुपीज है हमारा।
मल्टीप्लाइड करेंगे तो ये हमारा 4 आ जाएगा, राइट। इसी तरह से हमें सिर्फ जो हमने क्वांटिटी कैलकुलेट की है उसको मल्टीप्लाइड करना है यूनिट रेट से, जिससे हमें अमाउंट मिल जाएगी। अब हम क्या करना है, इस अमाउंट का टोटल करना है। तो आप अगर टोटल करोगे तो ये जो टोटल उसका होगा 1,77,984 रुपीज में इतनी आइटम मेरी कवर हो गई। मतलब मेरा जो कंस्ट्रक्शन है, मेन कंस्ट्रक्शन मेरा करीबन 2.25 लाख रुपए से ज्यादा, 2.25 लाख रुपए के करीब मेरा जो कंस्ट्रक्शन है वो कंप्लीट हो जाएगा, अगर मैं थोड़ी माइनर चीजें अगर मैं छोड़ देता हूँ। तो करीबन अप्रोक्स कॉस्ट मुझे मिल गया कि मेरा इतना खर्चा तो होने ही वाला है और इससे ज्यादा 20-25 हजार मेरा वो खर्च हो जाएगा। तो ये जो हमने क्वांटिटी कैलकुलेट की, तो हमारा बिल्टअप एरिया 140 स्क्वायर फुट का था, राइट। मतलब 42.68 मीटर स्क्वायर के एरिया के लिए हमें जो कॉस्टिंग आया 1,77,984 रुपीज का करीब। तो हमारा कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन पर स्क्वायर फुट एरिया कितना हो गया, 1,77,984 डिवाइड बाय 140, मतलब हमारा करीब 1200-1250 रुपये के करीब स्क्वायर फुट कंस्ट्रक्शन का रेट आया। दोस्तों नॉर्मली हमारा जो कंस्ट्रक्शन को रेट होता है वो 900 पर स्क्वायर फुट का होता है। तो ये मेरा 1250 आया, मतलब ये मेरा कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन बढ़ गया है। जिसमें ये जो हमारा जो कॉस्टिंग है वो डिपेंड करता है कि हम किस प्रकार का मटेरियल यूज कर रहे हैं। अगर आप फर्स्ट क्लास ब्रिक यूज करें तो आपका कॉस्टिंग बढ़ेगा, सेकंड क्लास करेंगे तो कॉस्टिंग घट जाएगा। आप सीमेंट कौन सा यूज कर रहे हैं उस पर भी आपको डिपेंड करता है, 53 ग्रेड, राइट। उसी तरह से आपको लेबर कितनी चाहिए, राइट। लेबर कौन कौन से स्किल या अनस्किल यूज करते हो, स्टील कौन सा यूज करते हो, प्लास्टरिंग कैसे करते हो, वुड कौन सा यूज करते हो, ये बहुत सारी चीजें हैं जिसपे हमारा कॉस्टिंग डिपेंड करता है। बट एक अप्रोक्सीमेट कॉस्ट हम यहाँ से निकाल सकते हैं एब्स्ट्रैक्ट शीट पर से, ओके। तो ये अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल सेवी कॉन्सेप्ट। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो, प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल सेवी कॉन्सेप्ट।